मैं प्रितपाल सिंह स्नेक से पटियाले तो एक तो मैं दिखाने लगे जी इंडियन राइट स्नेक। देखो जी खाए पिए घर का तगड़े घर का लड़का है। देखो जी ये पकड़ लिया, इन्हों ये ऊपर ही छोड़ांगे। सो दोस्तों साडा नंबर है 98 151 16 964 से कॉल करोगे, असीं तुरंत आके तुहाडी हेल्प करांगे जी। यूट्यूब ते चैनल है जी PSD स्नेक, इंस्टा ते है जी PSD स्नेक, ते फेसबुक ते है जी प्रितपाल पटियाला। ये देखो जी इन्हों ਆਪਾਂ याद कर रहे हैं जी जंगल ਦੇ ਵਿੱਚ अपना जाके खाए पिए। वैसे भी खाए पिए घर का लड़का है, अच्छा हट्टा कट्टा है। ये लो जी अपन ये देखो जी दिखा दो, ये टेल छड़ रहे हैं जी ਇਹਦੀ ਆਪਾਂ ये करता जी ज़्यादा अपने। लो जी दोस्तों वीडियो चंगी लगे लाइक कमेंट शेयर करके दस्सिओ जी। ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਛੱਡਿਆ ਜੀ ਉੱਪਰ, ਉਹ देखो जी जा रहा जी ਇਹਦੇ वातावरण ਦੇ ਵਿੱਚ। इस तरह की होर वीडियो देख के साडा हौसला अफजाई कराया करो जी। लाइक कमेंट शेयर जरूर कराया करो, वीडियो चंगी लगे। जीवाणु बचाईदा जी, लोगों के घरों में आ जाते हैं पैण की रीयल दुनिया के छड्डीदा भी जिथे मर्जी जाना। देखो जी वो जा रहा है जिथे इसका दिल करता है। कैमरामैन को बेनती थोड़ा जिहा नेड़े करके पूरे दिखा दो, जा रहा है जी वो देखो अपनी रीयल दुनिया के खाए पिएगा मौज करेगा। गर्मी का टाइम है जी। सो दोस्तों वीडियो दब के शेयर करो जी, लाइक कमेंट करके दस्सिओ। सारिआं नूं सत श्री अकाल जी। ओके।